हम आपके साथ बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज शेयर करने वाले हैं कि अगर आपको मौका मिले कि आप कभी वाटरफॉल के पास जाएँ और इस तरह के माहौल में जाएँ, वहाँ पे आप एक ट्रेकिंग कर सकते हैं। यानी वो क्या टेक्निक है कि आप डीप ब्रीथिंग के साथ आपको डिप्रेशन आप सांस के साथ बहकर आगे की तरफ चलता जा रहा है और आप महसूस करेंगे कि आप बहुत रिलैक्स और बहुत हैप्पी महसूस करेंगे। इसके अलावा बहुत सारी टिप्स हम आपको बताते रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। और आपको ये बता रहे हैं कि जितना आप 3 लंबे गहरे सांस आप ले सकते हैं, सांस के साथ ही अपने छोटे